नमस्कार, किरण's रेसिपी में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप उसे लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं बनाने जा रही हूँ चटपटे चिकन सीख कबाब। आइए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अदरक और लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, टमाटर प्यूरी। 2 बड़े टमाटर ले लें आप और उनको इस तरीके से मिक्सी करके प्यूरी तैयार कर लें। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 1 बड़ा चम्मच तेल, तेल की जगह आप मक्खन भी ले सकते हैं, 2 बड़े प्याज बारीक कटे हुए, 500 ग्राम चिकन सीख कबाब। ये हमने चिकन सीख कबाब ले लिए हैं। चटपटे चिकन सीख कबाब बनाने से पहले हम इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ऐसे आप छोटे छोटे पीस कर लें इनके बीच में से। बहुत छोटे भी ना करें और बहुत बड़े भी ना, इतने छोटे पीस कर लें आप इनके। आप भी चिकन सीख कबाब को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। आइए अब उसको बनाना शुरू करते हैं। आइए अब हम चटपटे चिकन सीख कबाब बनाना शुरू करते हैं। गैस में हमने कढ़ाई रख ली है, गैस को ऑन कर दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। इसमें हम थोड़ा तेल डाल देंगे, थोड़ा डाल लेंगे, थोड़ा बचा लेंगे। तेल की जगह आप मक्खन भी यूज कर सकते हैं। तेल को आप गर्म होने दें। तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम ये कबाब के टुकड़े डाल देंगे जो हमने छोटे छोटे काट कर रखे हैं। इसको डाल दें इसमें। अब हम चिकन सीख कबाब को लगातार चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे। आप इनको तब तक भून लें जब तक कि हल्के ब्राउन हो जाएं। चिकन सीख कबाब हल्के गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकाल लें आप इसको। बहुत ज़्यादा हमें नहीं जलाना है इनको। ऐसे एक प्लेट में निकाल लें आप इनको। अब इसी कढ़ाई में हम ये बाकी तेल डाल देंगे जो हमने बचा कर रखा था। इसको डाल लें। गैस को बढ़ा लेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम अब डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। और इसको भून लेंगे। इसको चलाते हुए 1-2 मिनट भून लें। अदरक और लहसुन का पेस्ट भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को भी आप हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लें। प्याज को भूनते समय भी आप गैस को सिम रखें। प्याज भून करके हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसमें हम डालेंगे टमाटर प्यूरी और इसको भी भून लें अच्छी से। गैस को हम बढ़ा देंगे। हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार। नमक आप देख लें, बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि कबाब में भी हमारा नमक होता है। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। इन सबको हम अच्छी से मिक्स करके भून लेंगे। अब आप मसालों को तब तक भून लें जब तक कि तेल छोड़ दें और गैस को सिम कर लें। अब आप देख सकते हैं मसाले हमारे भून चुके हैं। मसालों ने तेल छोड़ दिया है। इसमें हम ये चिकन सीख कबाब डाल देंगे और इनको भी अच्छी से भून लेंगे मसालों में। गैस को आप सिम कर लें। चिकन सीख कबाब को हम मसालों में लगातार चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे।
3 से 4 मिनट हो चुके हैं। चिकन सीख कबाब भून चुके हैं अच्छी से, आप देख सकते हैं इन्होंने तेल छोड़ दिया है। आप इनको ऐसे ही भून लें। अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डाल लें आप। गरम मसाले को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 1 मिनट और पका लेंगे इसको, ताकि हमारा गरम मसाला कबाब में अच्छे से मिल जाए। आप चाहें तो इसमें पानी भी डाल सकते हैं, आधा कप पानी डाल लें। मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसमें पानी डाल सकते हैं और पानी डाल करके आप इसको 2 मिनट फिर पकाएं। चटपटे चिकन सीख कबाब बनकर तैयार हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद कर दें आप। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक प्लेट ले लें आप, इनको प्लेट में निकाल लें। आप भी ऐसे इनको एक प्लेट में निकाल लें। गर्मा गर्म चटपटे चिकन सीख कबाब बनकर तैयार है। हरा धनिया जो हमने बारीक काट कर रख लिया था, हरा धनिया डाल देंगे इस पर। चटपटे चिकन सीख कबाब बनकर तैयार हैं। आप भी इनको एक बार ज़रूर बनाएं। ये खाने में बहुत स्वाद होते हैं, बच्चों को खास तौर पे बहुत पसंद है। आप इनको बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। आप इन्हें चाहें तो रोटी के साथ, पराठे के साथ या नान के साथ भी खा सकते हैं। और अधिक रेसिपी जानने के लिए आप हमारे चैनल से भी जुड़ सकते हैं। आप अपना अनुभव किरण रेसिपी पर शेयर करना ना भूलें।